विभाग दर्शकों, आज मैं आपको ऐसे मंत्र के बारे में बताऊंगा जिसमें कुंडली में यदि चंद्र अष्टम स्थान में होता है तो उसका क्या फल मिलता है, उसके बारे में कहा गया है। यह मंत्र इस प्रकार से है। निधन भवन संस्थे शीत रश्मौ नराणाम निधनम चीर काले पाप गेहे ददाति निज भृगु गेहे सौम्य गेहे पूर्णो जनयति बहु दुख श्वास का साधे रोगी। अर्थात जिस जातक की जन्म कुंडली में चंद्र अष्टम स्थान में होता है उसका फल अशुभ ही होता है। यदि चंद्र पाप ग्रहों से प्रभावित होता है या क्षीण होता है तो ऐसे जातक की अल्प आयु में, बहुत कम आयु में मृत्यु होती है। और यदि चंद्र शुभ ग्रहों से प्रभावित होता है, बलवान होता है, तो भी ऐसे जातक को खांसी, कफ, श्वास या अस्थमा जैसे रोग का सामना करना पड़ता है। दर्शकों, आज इस कार्यक्रम के माध्यम से मैंने आपको दैनिक राशिफल बताया, राहु और केतु के अशुभ प्रभाव दूर करने के उपाय बताए, राहु और केतु की महादशा के शरीर पर होने वाले अशुभ प्रभाव के बारे में हमने विशेष विभाग में जाना, और मंत्र विभाग में आज हमने ऐसे मंत्र के बारे में जाना जिसमें कुंडली में यदि चंद्र अष्टम स्थान में होता है तो उसका क्या फल मिलता है, उसके बारे में कहा गया है। मैं आशा करता हूँ आज बताई गई सभी बातें आपको दैनिक जीवन में वास्तविक रूप में उपयोगी होगी। आप सबका आज का दिन शुभ रहे, आने वाला समय अति शुभ रहे। ऐसी आशा और भावना के साथ मैं भावत विजय कुमार दवे आप सबके आगे लेता हूँ। नमस्कार।